पूजा जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, जल्दी ही कॉल उठा लीजिए। क्यों नहीं उठा रहे हैं पूजा जी? आपका कॉल कट जाएगा। आप जल्दी 1 मिनट समय निकाल के बात करिए पूजा जी। आपका कॉल बहुत देर से बजा, कोई आपको दिल से याद करा पूजा जी। आप कहाँ पे हैं? जल्दी ही कॉल उठा लीजिए। कॉल क्यों नहीं उठा रहे हैं पूजा जी? आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, जल्दी उठा लीजिए पूजा जी, आपका कॉल कट जाएगा। आप किसी अर्जेंट बात से तो पूजा जी आप जल्दी ही कॉल उठा लीजिए।